सब्सक्राइब कीजिए टेक मराठी एंड हिंदी चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए एजुकेशन और टेक्निक से रिलेटेड वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। बर्ड्स यानी पक्षी। ईगल EAGLE ईगल यानी चील। कॉक COCK कॉक यानी मुर्गा। hen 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 यानी मुर्गी। पैरट PARROT पैरट यानी तोता। बुलबुल BULBUL बुलबुल यानी बुलबुल। स्पैरो SPARROW स्पैरो यानी गौरैया। वुडपेकर WOODPECKER वुडपेकर यानी कठफोड़वा। पीकॉक PEACOCK पीकॉक यानी मोर। मैना MYNAH मैना यानी मैना। आउल OWL आउल यानी उल्लू। डक DUCK डक यानी बत्तख। क्रो CROW क्रो यानी कौवा। स्वान SWAN स्वान यानी हंस। हमिंगबर्ड HUMMINGBIRD हमिंगबर्ड यानी कुछ ऐसा पक्षी जिसके पंखों के फड़फड़ाने से भनभनाने की आवाज आती है। क्रेन CRANE क्रेन यानी सारस। पीजन PIGEON पीजन यानी कबूतर। डव DOVE डव यानी फाख्ता। कुक्कू CUCKOO कुक्कू यानी कोयल। ऑस्ट्रिच OSTRICH ऑस्ट्रिच यानी शतुरमुर्ग।